पहले वहाँ पे था फोबिया, लेकिन अभी यहाँ तक आ गया फोबिया। जाएगा इसका, आज जाएगा सीधा घर। देख रहे हैं ना, उल्टा थोड़ा हो रहा है। So guys, अभी बहुत Hi guys. Welcome back to my another video. Welcome back to my another video. Hey everyone, welcome back to my channel. So आज हम यहाँ पे कोमली घाट पे आया था सुबह सुबह, यहाँ से सनराइज देखने के लिए। एक्चुअली हम रानीगढ़ ब्रिज से सनराइज देखने वाला था, लेकिन हम बिना हेलमेट का जा रहा था। वहाँ पे चेक पोस्ट में पूरा ट्रैफिक पुलिस लोग भर दिए थे, इसलिए कोमली घाट से सनराइज का मज़ा ले रहा है। बॉम टू आप लोग को भी दिखा रहता हो कि पासीघाट का कोमली घाट कैसे देखते हैं। तो गाइस अभी टाइम हो चुका है 5:39। अभी यहाँ से हम जा रहा है वापस घर। थोड़ा सो लेगा वापस, और आज दिन भर घूमेगा। दिन भर घूमते फंसेगा था आज। जाने से पहले आप लोगों को थोड़ा सा ना सुबह सुबह व्यू बहुत मजा है। दिल तक चला गया, क्या हो रहा है पता नहीं। भाई तुम कहाँ से सामान लिए? दीदी का होटल। कहाँ में दीदी का होटल? दीदी का होटल। सो गाइस फाइनली हम आ गया है हाइडल का सिले। हाइडल का सिले में जाते सिले में जैसे पानी आता है। अच्छा, ये सिले का ऊपर है ना तब तो। वेरी नाइस। बहुत ठंडा भी है, ठंडा ठंडा, कूल कूल, ठंडा ठंडा। बहुत एंजॉयमेंट आ रहा है, ठंडा ठंडा। वो मजा लग रहा है हमको। ठंडा है, बहुत ठंडा है ना हर्षन। तेरा बदन देखने लायक नहीं है, शुक्ला है तुम। ना शुक्ला है, मजा नहीं कर रहा। तेरा बदन देखने लायक नहीं है। देख रहे हैं ना, उल्टा थोड़ा हो रहा है।
बहुत ठंडा है गाइस, एक्सट्रीमली ठंडा है यहाँ पे गाइस। तो अभी यहाँ पे नहा लिया, कुछ सामान लेके आया था यहाँ पे। अभी काफी वन डायरेक्शन, और यहाँ पे भी वन डायरेक्शन है। Thank you, Lydia. तो चलो गाइस, वो रिजॉर्ट पे चलते हैं। पता नहीं वो रिजॉर्ट का नाम क्या है, या चलते हैं गाइस, वहाँ पे बैठने बना रहा है हमको भी। और शाम का व्यू यहाँ से ले रहा है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज सुबह बोल रहा था कि हम आज दिन भर घूमेगा, लेकिन आज बारिश गिरे इसलिए नहीं घूमे। तो अभी सीधा हम शाम का यहाँ पे कितना बजे है, 6:15 है यहाँ पे, शाम का 6:15। बहुत फोगी हो रहा है अभी, देखो पहले वहाँ पे था फोगी, लेकिन अभी यहाँ तक आ गया फोगी। मेरा कैमरा क्लियर नहीं है ना, क्योंकि एंड्रॉयड लेना है। एंड्रॉयड होने से भी सस्ता मस्ता वाला फ़ोन है। देखो एक आंटी मछली पकड़ रहे। सुबह हम लोग जब वहाँ पे था कोमलिका में था, तब भी एक ने अंकल लोग पकड़ रहा था, 2 बोट से पकड़ रहा था तो ना। और अभी आज शाम को यहाँ में आया तो यहाँ पे भी एक आंटी जब पकड़ रहे, पहले पत्थर डाल रहे हैं ना, तो अगर ऐसा करेगा उसका रुकेगा। ये दोनों दीदी भी यहाँ पे 3 आया था, एक शायद दुकान के हैं। गाइस हमको बहुत भूख लग रही है, अभी सीधा मोमो खाएगा इसका। बस तो थोड़ा देर बैठने का बाद आंटी का मछली देखने जाएगा, इसका आज जाएगा सीधा घर। तो गाइस अभी बहुत रात भी हो गया, अभी हम वापस घर जाएगा।